बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुमताज़ खान। तो आज ये छोटी सी वीडियो है मेरी। आज बारिश ने मौसम को सुहाना बना दिया। बहुत ज़्यादा गर्मी थी और बारिश ने बहुत ही प्यारा मौसम कर दिया। और देखें ये माशाल्लाह। बारिश तो लगी है लेकिन ये हमारी छत जो है ना ये टपकने लग गई है। ये गरीबों का ये भी मसला होता है भाई, यानी कि छत जो है वो कच्चे होते हैं, वो उनको ऊपर से ख़तरा भी होता है ज़्यादा बारिश के लिए। ये भी तो बारिश हो ये रहमत होती है, अल्लाह बारिश दे। सब हर चीज़ को ज़रूरत होती है। ये नीचे देखें बर्तन में